मामा जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे साथ हमारे आज की वीडियो में। और फिटनेस चैलेंज को फॉलो करते हुए आज हमारा डे 59 है और हमारी आज की लॉन्ग रनिंग है। लॉन्ग रनिंग में आज हम दमोह से राजनगर का डिस्टेंस ट्राई कर रहे हैं। 5 किलोमीटर है जो कि लगभग। और हमारे साथ आज फ्रेंड्स और दुर्गेश जुड़े हुए हैं। दुर्गेश भाई, मजा आ रहा है रनिंग करने में? हम करेंगे हम लोग तो जाकर जुड़े रहें सब लोग। स्टार्टिंग हमारी 5 किलोमीटर रनिंग से है। इसके बाद एक्सरसाइजेस, वर्कआउट, स्ट्रेचिंग वगैरह होगा। तो मिलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। जुड़े रहें हमारे साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।